हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो सृष्टि के तिवारी चैनल। तो देखिए फ्रेंड्स, दिल्ली में लगातार 2 दिन की बहुत तेज़ बारिश हुई है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ बारिश हुई है। ये मेरा जो खाद पड़ा था सारा ख़राब हो गया है। फ्लावर देखिए जो यहाँ लगे थे सब झड़ गए हैं, मतलब 2 दिन लगातार अच्छी खासी बारिश हो गई है। तो उसके बाद वाटरिंग करने की तो ज़रूरत नहीं पड़ रही है गार्डन में। बट देखिए मैं सीड्स देख लेती हूँ कैसे हैं कैसे नहीं, क्योंकि मैं अभी तुरंत ही गार्डन में आई हूँ और मैंने अभी तक कुछ देखा भी नहीं है। तो यहाँ देखिए जैसे कि हमारा ये प्लांट गिरा हुआ है, इसको सहारा देकर हम ठीक करेंगे। और मेरा मिर्च का प्लांट बहुत अच्छा ग्रोथ पर है। मिर्च आपको दिख रही होगी, लॉट्स ऑफ चिलीज़ है यहाँ पर। सीड्स देखते हैं, बहुत सारे सीड मैंने लगाए थे वो मैं देख लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ कुछ सीड लगाए थे वो सब तो ख़राब हो गए हैं। देखिए यहाँ पर सारे के सारे हमारे टैग लगा हुआ है रेडिश का, ठीक है। रेडिश लगाए थे, यहाँ पर भी देखिए रेडिश ही लगी हुई थी और यहाँ पर देखिए रेडिश ही लगी हुई थी, बहुत अच्छी थी। बट देखिए सब ख़राब हो गए हैं, क्योंकि एक ही जगह बार बार अगर पानी टपकता रहेगा तो आप समझ सकते हो क्या होगा, ठीक है। ये देखिए गुलमेहंदी का प्लांट जो कि लटक गया है, इसको भी सपोर्ट की ज़रूरत है। ये मैंने कटिंग से ग्रो किया था। इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप ज़रूर चेक कर लेना बालसम का। और यहाँ पर मैंने लगाए थे बैंगन, ठीक है। टैग दिखा रही हूँ मैं आपको, तो ये तो ठीक ही चल रहे हैं। ये मेरा हल्दी का प्लांट है, ये जो लटक गया है बिल्कुल, ठीक है। और यहाँ पर कुछ छोटे छोटे से प्लांट निकले थे गोभी के, वो ख़राब हो गए हैं, क्योंकि बार बार अगर एक ही जगह पानी पड़ता रहेगा तो आपको दिख रहा होगा, आई होप क्लियर, कि यहाँ पर गड्ढा बन गया है। तो आज 3rd डे, धूप जो है बहुत अच्छी निकली है, ठीक है। तो यहाँ पर एक कटिंग मैंने लगाई थी, ये देखिए जेटरोफा की, वो अच्छी खासी ग्रोथ पर है। चलिए आगे चलते हैं। धूप इतनी तेज़ है कि मुझे क्लियर नहीं दिख रहा। ये मैंने कटिंग लगाई थी, ठीक है। तो ये तो अच्छी खासी ग्रोथ पर है। मिट्टी बहुत सारी पड़ी थी यहाँ पर सूखने के लिए, वो सारी की सारी ख़राब हो गई है, कुछ बह भी गई है। बालसम के जितने भी प्लांट है देखिए फ्लावरिंग बहुत अच्छी हो रही है, बट सारे के सारे प्लांट ना लटक गए, जैसे इनकी जान निकल गई है ज़्यादा पानी की वजह से, ठीक है। तो बाकी एक्सोरा भी अच्छा खासा चल रहा है। और वाइट हिबिस्कस, इसका वीडियो मैंने अभी चैनल पर अपलोड किया था, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप देख सकते हो। ज़्यादा वाटरिंग की वजह से कुछ फ़ायदा भी हुआ है। तो यहाँ पर फ़ायदा मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। ये छोटे छोटे से सीड जो दिख रहे हैं ना आपको, ये पता किस चीज़ के हैं? पूजा माला जो होती है ना, जो हम पूजा करते हैं नवरात्रों में, हमने पूजा जो की है, तो उसको माला को मैंने तोड़ के यहाँ डाल दिया था। तो ये कुछ सीड यहाँ पर ग्रो हो गए हैं, ठीक है। ये पीछे की तरफ मुझे लगता है कोई बल्ब लगाया था, मुझे ठीक से याद नहीं, हो सकता है ये हल्दी भी हो, तो ठीक से याद नहीं है। ये मेरा देखिए लवली, ये मेरा वेरीगेटेड हिबिस्कस है। इसका मैंने रिपोर्टिंग की थी काफ़ी दिनों के बाद। एक ही पॉट में ये 2 प्लांट लगे हुए थे बड़े वाले, तो उनकी रिपोर्टिंग की थी मैंने। तो उसके बाद ये अच्छा खासा चल रहा है। 12 इंच का पॉट था, उसमें बहुत बड़ी एक बेल लगी हुई थी, जिसकी वजह से इस पर ग्रोथ मुझे नहीं दिखती थी। तो आप देख सकते हो इस पर ग्रोथ आ रही है। तो मेरे गार्डन में ऑलमोस्ट अगर मैं आपको बताऊं तो ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ है। ये मेरा बालसम का मदर प्लांट है, यहीं से मैंने सारी कटिंग वगैरह लगाई थी। देखिए इस पर मैंने नीम ऑयल का स्प्रे किया था, ठीक है। नीम ऑयल का स्प्रे करने के बाद इसकी लीव्स जो है ना वो सारी झड़ गई थी, क्योंकि किसी वजह से मैं नेक्स्ट डे या 1 दिन के बाद या 2 दिन के बाद गार्डन में नहीं आ पाई, ठीक है। ये मेरा चिली का प्लांट है, इस पर भी चिलीज़ है। तो नीम ऑयल को जब हम स्प्रे करते हैं तो उसको 1 दिन के बाद आपको वाटर से धोना पड़ता है प्लांट को। तो किसी वजह से मैं नहीं आ पाई थी। तो 3-4 दिन के बाद जब मैं आई हूँ ना, तो इस प्लांट की सारी लीफ चली गई थी। मुझे देख के बहुत दुख हुआ था, बट अभी ग्रोथ पर है, आप देख सकते हो, ठीक है। और फ्लावरिंग भी है। और ये जो बन रही है ना, ये इसकी बर्ड्स हैं, ठीक है। इनके अंदर सीड है, फ्लावर खिलने के बाद जो बनते हैं, ठीक है। सीड कलेक्शन भी मैं बताऊँगी आपको इसका, बहुत अच्छा है सब कुछ। ये है हमारा मैक्सिकन पिटूनिया, ऑल टाइम मेरा फेवरेट है। एक तो इसके फ्लावर इतने अच्छे आते हैं देखिए, ठीक है, और हमेशा फ्लावरिंग करता है, ठीक है। ये देखिए ब्यूटीफुल सा इसका फ्लावर है। और यहाँ पर भी ये जो प्लांट है मेरा चिलीज़ का है, मिर्च लगी हुई हैं, ठीक है। ऑलमोस्ट सभी कुछ अच्छा है, ऐसा कुछ खास गड़बड़ नहीं है, बस सीडलिंग ख़राब हो गई है। ये मैंने बेबी टीयर्स लगाया था, वो अच्छा खासा ग्रोथ पर है।
मेरी एक सब्सक्राइबर है, आई डोंट नो उनका नाम मैं भूल गई हूँ, तो उन्होंने मुझे इस वाले प्लांट की कटिंग वगैरह के बारे में पूछा था, प्लांट के बारे में पूछा था। पहले भी किसी वीडियो में मैंने बोला है, जिन्होंने इस प्लांट की रिक्वेस्ट की थी प्लीज़ दोबारा से कांटेक्ट कीजिए। मैंने आपके लिए बहुत सारी कटिंग रेडी कर दी है। मुझे प्रॉपर अगर एड्रेस वगैरह मिला तो मैं ज़रूर आपको ये प्लांट भेज दूँगी, प्लीज़ कांटेक्ट कीजिए मुझसे। तो ये देखिए, ये सारी कटिंग जो है ना, मैंने 5-6 कटिंग उन्हीं के लिए लगाई है। हस्बैंड हालांकि बोल रहे थे क्या कर रहे हो आप, बट मैंने बोला नहीं कोई बात नहीं, जब हमारे चैनल पर हैं, हमारे मेंबर हैं, हमारे फ्रेंड हैं, हमारे फैमिली मेंबर हैं, तो क्यों ना हम उनके लिए कुछ कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बारिश का नुकसान दिखाती हूँ मैं। इस तरह से ना पानी खड़ा हो जाता है भरकर, तो आप ऐसे इसको निकाल सकते हो। इसमें बहुत सारे खाद वगैरह मैंने ऐड किए थे। देखिए नीम का प्लांट है बड़ा सारा, ठीक है, होल अच्छे खासे हैं, बट किसी वजह से इसका ना बंद हो गया होगा। तो नीम का प्लांट भी है, इसमें चायपत्ती भी आपको दिख रही होगी, बहुत सारी चायपत्ती मैंने डाली थी। तो ये देखिए नीम का प्लांट मेरा बड़ा सारा है, लवली, आपको दिख रहा होगा हवा कितनी अच्छी चल रही है। मेरे पास एक ही एडेनियम का प्लांट है और बारिशों में भी इसकी हालत ख़राब हो जाती है यहाँ पर। बाकी सब ठीक है। देखिए बारिश के बाद ना इस वाले प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी हो गई है। जिनका मैं नाम ले रही थी वो यही प्लांट चाहती हैं। प्लीज़ कॉल मी या फिर कमेंट के थ्रू मुझसे बात कीजिए, मैं ज़रूर आपको ये प्लांट दूंगी। और यहाँ पर देखिए ये है हमारा मधुमालती का प्लांट, जिसकी कढ़ाई चढ़ाई मैंने ज़बरदस्त तरीके से कर दी है। ये देखिए बिल्कुल इसको काट पीट के बराबर कर दिया है और उसके बाद इसकी ग्रोथ जो है ना नीचे से उभर कर आई है। इसी प्लांट पे से मैंने कटिंग रेडी कर ली है, वो यहीं कहीं है। ये देखिए ये वाला, ठीक है ना। एक और प्लांट मेरा रेडी हो गया है और यहाँ पर आप देख सकते हो ये बड़ का प्लांट है, बनियान ट्री। बाकी सब अच्छा है। ये सारे मेरे मनी प्लांट्स हैं, बहुत अच्छे चल रहे हैं, सब कुछ बहुत अच्छा है, बट थोड़े से प्लांट में ना पानी भरा खड़ा है और कुछ नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको ये बेल दिखाना चाहूँगी, ये जो मेरी पानी की टंकी में लगी हुई है, इसके लॉट्स ऑफ मैं बोलूँगी इसने मुझे बीन्स दी हैं। और यहाँ पर साइड में देखिए अरवी का प्लांट है हमारा, वो ग्रो हो रहा है। और यहाँ पर एक हमारा है पपाया। तो इस बेल की बात मैं कर रही थी, तो देखिए ये ना सारी की सारी ख़राब हो गई। वैसे भी इसका सीज़न अब जा चुका है, तो अब हमें इसे निकालना है। और यहाँ पर देखिए कुछ जो हमारे पॉट्स हैं वो भी गिर गए हैं बारिश की वजह से, क्योंकि 2 दिन तक लगातार बारिश हुई है और मैं नहीं आ पाई टेरेस पर बिकॉज़ मुझे फीवर हो गया था, ठीक है। तो ये सारा मुझे निकालना है। और ये मेरा कंटेनर जो है पानी की टंकी है और मैंने इसमें नीचे सारा कंपोस्ट भरा था, तो बहुत अच्छी तरीके से मेरा खाद बनकर रेडी हो गया। 5-6 महीने हो चुके हैं। और वहाँ अगर आपको दिखे वो ग्रीन वाला पोर्शन, वो ट्रम्पेट वाइन है ऑरेंज कलर की, ठीक है। टिकोमा भी बोलते हैं शायद इसको, मुझे ठीक से पता नहीं है। तो बहुत अच्छा है सब कुछ। ये सारे के सारे सदाबहार देखने में कितना प्यारा सा, ये देखिए कितना अच्छा व्यू लग रहा है इनका, ठीक है। तो आज का वीडियो बस इसी टॉपिक पर है कि बारिश के बाद मेरे गार्डन का क्या हाल चाल है, ठीक है ना। तो कुछ ख़ास चीज़ मैं नहीं बता रही हूँ इसमें, सिर्फ हाल चाल दिखा रही हूँ गार्डन में क्या हो रहा है। यहाँ पर कुछ कटिंग लगाई थी हमने हिबिस्कस की, ये देखिए, ठीक है ना। ये अच्छी ग्रोथ पर आ गई हैं, आपको लीव्स दिख रही होंगी तो चल पड़ी हैं ये। और यहाँ पर देखिए ये है हमारा जेड प्लांट, ये भी अच्छी ग्रोथ पर है। और यहाँ पर कोई सीड गिर गया था, वो ग्रो हुआ था, बट पानी की वजह से ये लेट गया है। जितनी भी सीडलिंग थी ना वो सारी ख़राब हो गई हैं। स्नेक प्लांट की मैंने कटिंग लगाई थी, चल रही है। और गुलेदावरी का देखिए, क्रिज़ैंथेमम छोटा सा पॉट है बिल्कुल, और इसकी कटिंग अच्छी खासी है। मैं ऐसा नहीं बोलूँगी कि ये ख़राब है, ठीक है। तो बारिशों के बाद आपको क्या करना होगा वो भी मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी। इस बार गार्डन में ना मैंने बहुत अच्छी तरीके से कटाई छटाई कर दी थी। देखिए कुछ प्लांट ऐसे हैं जो नहीं चल रहे हैं, ठीक है, जिनकी रिपोर्टिंग मैंने की थी ना उसके बाद वो ख़राब हो गए हैं। तो जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखाऊँ, फाइकस पे अभी तक मेरे ख्याल से मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया है, तो फाइकस पे एक वीडियो ज़रूर बनाऊँगी। ये सारा का सारा जो एरिया है यहाँ पर कटिंग वगैरह ग्रो करते हैं। तो ये देखिए अभी कुछ दिन पहले ही मैंने ताड़ का जो बोतल ताड़ होता है उसकी रिपोर्टिंग का वीडियो आप सबके साथ शेयर किया है, बट बारिश की वजह से ये ख़राब हो गया। जिस दिन मैंने इसको रिपोर्ट किया है इस एरिया में बिल्कुल भी धूप नहीं आती है, साइड में रखा हुआ है, बट बारिश इतनी हुई है 2 दिन तक जिसकी वजह से ये ख़राब हो गया है। तो आज आपको मेरा टेरेस थोड़ा सा मैसी लगेगा बिकॉज़ घर में थोड़ा सा पेंटर वगैरह का काम स्टार्ट हो गया है, तो जिसकी वजह से टेरेस पर अब काम करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होने वाली है। तो ठीक है, तो
यहाँ पर देखिए मेरा सेकंड चैनल है कोलकाता टू दिल्ली व्लॉगर, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। वहाँ पर भी डेली लाइफ से जुड़े हुए छोटे छोटे से वीडियो मैं ज़रूर अपलोड करने की कोशिश करती हूँ। आई होप आपको वो चैनल भी मेरा बहुत अच्छा लगेगा। यहाँ पर है सारे के सारे हमारे स्पाइडर प्लांट। ये देखिए इनका व्यू देखिए कितना लवली सा व्यू है। ठीक है, आगे चलते हैं जगह बनाते हुए। यहाँ पर देखिए ये सारी की सारी कटिंग लगा रखी है। ये मेरा लकी कंटेनर है, जिसमें मैंने कितनी बार बताया है कि इस कंटेनर में छोटा सा मेरा हैंगिंग पॉट है। इसमें मैं जो भी प्लांट की कटिंग लगाती हूँ वो हमेशा ग्रो करती है। सभी चीज़ों की लगाई हुई, ऐसा कुछ नहीं कि मैंने यहाँ पर कुछ छोड़ रखा है, सब लगा रखी है। ये प्लांट ख़राब हो गया है, बिना पत्तों के मैं इसको पहचान भी नहीं सकती किस चीज़ का है। यहाँ पर एक सीड है बस, मेरे ख्याल से इसमें मैंने रेडिश लगाई थी। ठीक है, थोड़ा सा आगे चलने की कोशिश करते हैं। काई भी लग गई है 2 दिन लगातार बारिश की वजह से। और ये देखिए ये वाला प्लांट भी चल रहा है। और यहाँ पर ये जो आपको न्यू लीव्स दिख रही है ना, ये है हमारा रमेश लाल। बहुत अच्छी फ्लावरिंग आती है इस पर वाइट कलर की। ये देखिए कटिंग लगाई थी मैंने, घुमा कर दिखाती हूँ आपको। ये है हमारा शैम्पू का खाली डब्बा। और ये देखिए इसे मैंने कटिंग लगाई थी। ठीक है, गुलेदावरी जिसे बोलते हैं, क्रिसैंथेमम। और ये देखिए इसको साइड में कर देते हैं। और देखिए एक चीज़ और आपको दिखाती हूँ मैं, हस्बैंड ने इतनी बड़ी कटिंग लगाई है मेरे गुलमोहर की। देख रहे हो ना कितनी बड़ी है ये, नीचे से ऊपर तक ये वाली। और इसका मदर प्लांट ये देखिए ऊपर आपको दिख रहा होगा, हस्बैंड ने इसको अच्छे से काट दिया है। और यहाँ पर देखिए ये एक ही पॉट में मेरे 2 प्लांट लगे हुए हैं। इसमें चमेली भी है, ये वाली चमेली है। और यहाँ साइड में ये अपराजिता है, और अपराजिता पर हमेशा फ्लावरिंग होती है। ये देखिए अच्छे वाली फ्लावरिंग होती है। इसका फूल ना मुझे बड़ा स्वीट लगता है, देखिए। ठीक है ना, और अभी तक मेरी इस पर फ्लावरिंग नहीं हुई है। ओ माय गॉड, रबर प्लांट देखिए मेरा, इसकी रिपोर्टिंग का वीडियो मैंने आप सबके साथ शेयर किया था, ज़रूर लिंक मैं डाल दूँगी, आप ज़रूर चेक करना। और ये प्लांट चल रहा है बहुत अच्छे से। न्यू लीव्स भी डेवलप हुई है, देखिए यहाँ पर इस तरफ से बंद लीव्स होती है इसकी, धीरे धीरे ओपन होती है। ठीक है, और ये जो मैंने अभी आपको दिखाया ना, ये कवर होता है, इसके अंदर इसकी लीव्स होती है। यहाँ पर देखिए बिल्कुल छोटू सी है। ठीक है, तो किसी दिन ना मैं आपको अपना बोनसाई कलेक्शन दिखाऊँगी। ठीक है, हस्बैंड को बड़ा अच्छा सा शौक चढ़ गया है, बोनसाई बनाते हैं, तो उसका कलेक्शन मैं आप सबको दिखाऊंगी। यहाँ पर नीचे की तरफ सब अच्छा खासा चल रहा है। और देखिए अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रही हो ना तो ज़रूर बताना। ठीक है, गिलोई बेल सारे के सारे पत्ते ना झड़ रहे हैं, पता नहीं क्यों सब झड़ रहा है। और यहाँ पर देखिए ये हमने क्रिसैंथेमम ही लगाई थी, तो जिसकी वजह से ये अभी थोड़ी सी बारिश की वजह से ख़राब कंडीशन में है। बस क्रिसैंथेमम में इस वाले पॉट में मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम लग रही है। और यहाँ पर रोज़ जो है ना उन सब की कटिंग मैंने कर दी थी। ठीक है, और ये देखिए इस पर वाइट फ्लावर आते हैं, बोगनविलिया। और ये मेरा एलोवेरा। तो बोगनविलिया पे बहुत लंबे टाइम से फ्लावरिंग नहीं हुई है। ये है मेरा अनार का प्लांट, इसको भी मैंने कट कर दिया था। और देखिए फ्रेंड्स, और देखिए और दिखाती हूँ, ये है मेरा एयर लेयरिंग से रेडी किया हुआ, ये देखिए करी पत्ता, और ये अच्छी ग्रोथ पर है। ठीक है, और ऊपर से न्यू लीव्स जो है वो भी डेवलप हो रही है। तो आई होप आपको आज का छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा कि बारिशों के बाद मेरे गार्डन का क्या हाल चाल है। ठीक है, आई होप आप सबको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में घंटी का बेल आइकन आता है उसे ऑल पे प्रेस कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे।